Hello everyone, welcome back to my classes biology with Priyanka. So now we are on a different topic, that is Darwin and his theories on evolution. So before starting, don't forget to like and subscribe my channel and pressing the bell icon for every new video. So let's just get started with Darwin. Who was Darwin? I have just told you a gist of him in last session. Now, Charles Darwin was also known as father of evolution, right? He had done a voyage. So, he had done a voyage, a long journey of South America on his ship, that is HMS Beagle, and collected a lot of samples. Basically, he has done a lot of hard work for 22 years. Before that, he has done a voyage of 5 years. In the Galapagos Island, he had stayed for 5 years and observed each and every animal. उन्होंने वहाँ पर यात्रा की साउथ अमेरिका में एच एम एस बीगल शिप के नाम के शिप पे और गैलापागोस आइलैंड पे ठहरे भी, 5 साल तक वहाँ रहे भी और एक एक जानवर को वहाँ ऑब्जर्व किया. उन्होंने ये पाया कि किस तरह से अलग अलग जगह पे एक ही स्पीशीज़ के जो लोग हैं उनकी उनका जो स्ट्रक्चरल फीचर है वो चेंज हो जाता है, राइट. देन ही स्टेड इन द गैलापागोस आइलैंड एंड टेकन मेनी पिक्चर्स एंड विद ऑल एविडेंस एंड डेटा ही कलेक्टेड एंड इट टुक्स 22 ईयर्स आफ्टर दैट वॉयज. उन पूरी लंबी यात्रा के बाद भी 22 साल उन्होंने लिए उसको कलेक्ट करने में और एक कंक्लूजन पे पहुंचने में, जिसमें उन्होंने एक बुक लिखी, दैट इज़ ओरिजिन ऑफ स्पीशीज. 1859 में ये बुक छप के तैयार हुई और इस बुक में कुछ थ्योरीज थी जो कि अभी तक हमारा ऑर्गेनाइज्म को देखने का नज़रिया बदल देती है. हमें ये समझ आता है कि सारे जो इंडिविजुअल्स हैं वो डाइवर्ज हुए हैं, तो किसी क्रिएटर ने उसे अलग अलग नहीं बनाया है, बट ऑल द इंडिविजुअल्स आर डाइवर्ज फ्रॉम अ स्मॉल ग्रुप ऑफ कॉमन एंसेस्टर्स, राइट. Population will remain constant naturally, right? Naturally population will remain constant. जितनी है उतनी ही थोड़े दिनों बाद हो जाएगी. But how? Nature will do that because due to struggle between members. See, resources are limited on Earth. If population is keeps on increasing, all the organism need to struggle for food, habitat and mate. All have to struggle. That struggle can be between same species. एक species में भी वो struggle हो सकता है और वो अगर resources ज़्यादा ही limited हैं तो different species के बीच में भी वो struggle हो सकता है. अगर वो struggle होगा तो केवल जो fit individual है, that means वो जो कि environment को ज़्यादा suit करता है उस time पे, only that fit individual will remain or survive. और अगर केवल वही survive करेगा तो वही reproduce भी करेगा. And after reproduction, that person or that set of organism only can able to pass on their genes, their characters over a long generation, from generation to generation, right? That's how the characters been transferred, and that's how even our origin takes place. So he have given two theories. Number one, survival of the fittest. In two diagrams you may see this one is Darwin Finches and this one is a common example so that you can understand this definition. Now what Darwin suggests that they always struggle, that what I have just told you in the next slide you can see here. Darwin suggests that always there is a struggle of food, space and mate. Jab limited resources hote hain तो फूड के लिए, स्पेस के लिए, जगह के लिए, मेट के लिए, साथी के लिए, इन डिफरेंट स्पीशीज में, इवन इन द सेम स्पीशीज स्ट्रगल होता है फॉर द सर्वाइवल. ओके, अनफिट ऑर्गेनाइज्म विल एलिमिनेट एंड फिट वन विल सर्वाइव एंड दैट द पर्सन और द ऑर्गेनाइज्म द स्पीशीज दैट सर्वाइव विल बी एबल टू पास इट स्ट्रेट टू दैट प्रोजेनी. ओके, जो सर्वाइव करेंगे वही रिप्रोड्यूस करेंगे और जो रिप्रोड्यूस करेंगे वही अपने कैरेक्टर्स ट्रांसफर कर पाएंगे नेक्स्ट जनरेशन में. यू कैन सी हेयर द जिराफ दैट हैव अ लॉन्गर नेक आर एबल टू
eat the food, right? And those that have smaller neck, in the second picture you can see the die is due to starving. Okay, so as the देखिए पेड़ जो है, अब ये बहुत छोटा सा एग्जाम्पल है, आप देखिए पेड़ जो है उसकी शाखाएं यहाँ तक हैं, जैसे जैसे पेड़ छोटा तो तब तक तो बिल्कुल दिखता है, जैसे ही प्लांट की जो हाइट बढ़ गई, जिराफ की नेक जिनकी छोटी थी वो ऊंचे तक नहीं जा पाए, और जो नीचे का हिस्सा था इन लोगों ने, इन्होंने रोज चर के वो ख़त्म ख़त्म कर दिया है। अब जो है सिर्फ ऊपर के पत्ते हरे हैं, ताकि नीचे के झड़ गए हैं, और अगर नीचे कोई पत्ता नहीं है, सब झड़ गए हैं, तो वो जिराफ जिसे रोज़ यहाँ अपनी इसी हाइट से खाने की आदत थी, अब उसके लिए यहीं इसी हाइट से खाना मुश्किल हो गया। लेकिन ये जिराफ जिनकी लंबी नाक लंबी लंबी नेक है, दे आर एबल टू ईट। नाउ द नेक्स्ट, दिस वन इज डार्विन फिंचेस। ड्यूरिंग द वोयेज ऑफ गैलापागोस आइलैंड ही ऑब्जर्व्ड दैट सम ऑफ द डिफरेंसेस इन द बीक साइज ऑफ द फिंचेस और द बर्ड्स। These are flesh eater birds, plant eater birds, right? Both herbivorous or carnivorous type of bird. But during a condition such as drought, क्योंकि 5 साल डार्विन जो है गैलापागोस आइलैंड में रहे, जब वहाँ पर सूखा पड़ने लगा तो उन्होंने देखा वो फिंचेस जिनकी चोंच जो है वो लंबी थी, right? जो अपनी चोंच को टूल की तरह इस्तेमाल कर सकते थे छेद करने के लिए, केवल वो सर्वाइव किए, बाकी जो कि लीव्स पे, क्योंकि ग्रीन लीव्स सूखे में नहीं रही, बर्ड्स पे, फ्रूट्स पे, इन पे सर्वाइव कर रहे थे, वो धीरे धीरे मरते चले गए। लेकिन जिनकी इतनी लंबी बीक थी, राइट, बीक साइज था, जितनी लंबी चोंच थी, वो इजीली अपने प्रे को कैच कर पा रहे थे उस टाइम पे भी, ड्यूरिंग ड्रॉट कंडीशंस आल्सो, और इसलिए वो सर्वाइव कर पा रहे थे। दिस हैज़ बीन गिवन बाय डार्विन a title, that is adaptive radiation. At different places, at different geological places, structures of the beak size of the finches differs. It is due to that they are modifying their characters so to fit in their environment. जगह जगह अलग अलग साइज़ की बीक, अलग अलग साइज़ की बीक वाले फिंचेस जो है उन्हें मिल रहे थे। वो इसलिए था क्योंकि सभी के सभी अपनी सोसाइटी, अपने इन्वायरमेंट में फिट होना चाह रहे थे, ओके, और ड्यूरिंग एडवर्स कंडीशन आल्सो दे वांट टू फिट, एंड दोज दैट वर अनफिट विल एलिमिनेट। द नेक्स्ट थिंग इज नेचुरल सिलेक्शन, राइट। Natural selection depends upon that those that are fit will be selected and their genes, their alleles are selected. This theory was proposed at the time of 1837 and 1838 before the book has published. Basically, this is theorized at that time. Darwin उस समय ये theory निकाल रहे थे कि किस तरह से nature जो है वो select करता है कौन सी gene आगे जाएगी और कौन सी gene eliminate हो जाएगी। There are different ways that how nature selects. In these different diagrams you can see, it suggests that only best adapted organism selected by nature to pass on its character to the next generation. अभी पिछले definition में हमने बात की थी कि किस तरह से organism जो है unfit जो organism होते हैं वो सर्वाइव नहीं कर पाते, तो नेचर कैसे सेलेक्ट करता है। बेसिकली जो ऑर्गेनाइज्म इवॉल्व होता रहता है, जिसके करेक्टर में इन्वायरमेंट के साथ साथ चेंज आते रहते हैं, और जो बेस्ट अडाप्ट करता है अपनी इन्वायरमेंट को, केवल वही सर्वाइव कर पाता है। बेस्ट अडाप्ट यानी सभी में से, सभी अडाप्ट करते हैं, सभी अपने आप को मॉडिफाई करते हैं, सभी अपने अंदर चेंज लाते हैं, स्ट्रक्चरली और बिहेवियरली सभी चेंज लाते हैं। जैसे अगर कहीं पर आप वेजिटेरियन है, हाईली वेजिटेरियन, लेकिन कहीं बहुत ज़्यादा बर्फ़ वाला इलाका है, आपको खाने के लिए कुछ भी नहीं मिल रहा, बट आप वेजिटेरियन है, आप नहीं खाएंगे, कितने दिन नहीं खाएंगे, राइट। बट दोज दैट आर ओमनीवोरस, राइट, दैट दे कैन स्विच बिटवीन वेज एंड नॉन वेज। अगर नहीं वेज खा रहे हैं तो ओके, वो नॉन वेज खा लेंगे क्योंकि उनको सर्वाइव करना है, ओके। दोज दैट कैन बेस्ट अडैप्ट, राइट,
जो अपने आप को चेंज कर लेते हैं अकॉर्डिंग टू द एनवायरनमेंट, दिस इज कॉल्ड अडैप्ट. तो जब जो बेस्ट अडैप्ट होते हैं वो ऑर्गेनाइज्म नेचर जो है वो सेलेक्ट करता है और पास ऑन करता है नेक्स्ट जनरेशन में. ओके, नाउ फॉर दिस एग्जाम्पल, दीज आर बीटल्स और इंसेक्ट्स, रेड बीटल्स और इंसेक्ट्स, एंड दे आर बीइंग सीन बाय क्रो. ओके, सो क्रो आर बीटल ईटर्स, वो इन्हें खाने वाले हैं. ओके, तो ये ग्रीन, इनका जो है ग्रीन ग्रास पे या फिर ग्रीन प्लांट पे इनका एनवायरनमेंट है. ओके, ग्रीन प्लांट और ग्रीन ग्रास उनका क्या है, एक एनवायरनमेंट है जो चारों ओर से ग्रीन है. तो जैसे आपने पत्ती पे बीटल्स बैठे हुए देखे होंगे, कितनी बार ऐसा हुआ है कि आपने उस पर रेड कलर का बीटल देखा और आपने एकदम से दूर से भी देख के पहचान लिया ईजीली, ऑफकोर्स. और जिनके लिए वो उनका शिकार है वो तो और भी जल्दी उसको पहचानेंगे. लेकिन कितनी बार ऐसा हुआ है कि आपने ग्रीन कलर का बीटल लीफ पे देखा है, ऑब्जर्व किया है बहुत दूर से, क्या आपको दिखता है? नहीं, राइट. यहाँ पे वही चीज़ है, जो ग्रीन एनवायरनमेंट में ग्रीन कलर के बीटल्स हैं वो नहीं दिख पाते क्रो को, और बाकी जो रेड वाले हैं वो दिख जाते हैं. जो ये नहीं दिख पाते ना, वो मिक्स होता हो जाते हैं, ब्लेंड हो जाते हैं अपने एनवायरनमेंट पे. दिस इज ऑल्सो नोन एज कैमोफ्लेज. ओके, बिकॉज दे ब्लेंड इन देयर एनवायरनमेंट. कैमोफ्लेज, CAMOUFLAGE, कैमोफ्लेज है ये, अपने ही एनवायरनमेंट में मिक्स हो जाना, सो दैट दे कैन सर्वाइव. ओके, यहाँ पर आप देखेंगे रेड बीटल्स को जल्दी जल्दी क्रो जो है वो खाए जा रहे हैं, बट क्योंकि वो ग्रीन बीटल्स को देख ही नहीं पा रहे, ग्रीन बीटल्स एक था लेकिन वो बच गया है. और अगर वो बच गया है तो वो अगली जनरेशन में अपनी प्रोजेनी ट्रांसफ़र कर देगा, राइट. वो ट्रांसफ़र कर रहा है, लेकिन रेड वाले तो बच ही नहीं रहे, तो अगली जनरेशन में उनकी पॉपुलेशन कम हो जा रही है, वो किसी को पास ऑन नहीं कर पा रहे अपने करेक्टर. अब और यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर और कम हो गई है जनरेशन. अब आखिरी में आप देखेंगे कि रेड की कोई जनरेशन नहीं बची और क्रो जो है वो ग्रीन बीटल्स को ढूंढ नहीं पा रहे हैं. सो दिस इज नेचुरल सिलेक्शन, दिस इज नेचुरल सिलेक्शन, और दे हैव अडेप्टेड टू देयर एनवायरनमेंट, राइट. दिस इज नेचुरल सिलेक्शन दैट रेड वन गेट रिकग्नाइज्ड एंड बीइंग ईटन. ओके, द नेक्स्ट थिंग इज एलिफेंट फुट. ओके, दिस इज जेनेटिक ड्रिफ्ट, अ टाइप ऑफ जेनेटिक ड्रिफ्ट. यू कैन सी व्हेन देयर इज अ सडन चेंज ड्यू टू एनी नेचुरल कैलेमिटी, कोई भी कैटास्ट्रोफ, यानी अगर किसी भी तरह की त्रासदी होती है, भूकंप आता है, लैंडस्लाइड होती है, तो वो कोई ऐसा नहीं है कि नेचर ने सेलेक्ट किया है, वो तो इस तरह से है जैसे कि आपने बिना देखे रैंडमली सेलेक्ट कर लिया है. तो यहाँ पर एक रैंडम सिलेक्शन है, जैसे कि यहाँ पर एलिफेंट फुट अगर कुछ इंसेक्ट के ग्रुप पे रखा जाए, राइट, तो दिस इज़ अ नेचुरल, दिस इज़ अगेन अ नेचर सिलेक्शन, नेचुरल सिलेक्शन, बट वेरी रैंडमली. ओके, दिस इज अ वेरी रैंडम सिलेक्शन. सो इफ दिस रैंडम सिलेक्शन, ऑल रेड बीटल्स हैव बीन किल्ड बाय द एलिफेंट फुट, बट द ब्लू वन आर लेफ्ट. सो ब्लू वन वर सर्वाइव, बिकॉज ब्लू वन सर्वाइव्स, दे विल ट्रांसफर देयर प्रोजेनी टू द नेक्स्ट जनरेशन. दिस इज कॉल्ड एज नेचुरल सिलेक्शन. देन नेक्स्ट यू कैन सी देयर इज ऑल्सो बीटल्स, ये भी बीटल्स ही हैं. जब इन्हें खाना कम मिला तो इनकी जो साइज़ है वो कम हो गया, लेकिन जैसे इनको खाना ज़्यादा मिला इनका साइज़ फिर से रिवर्ट हो गया. दिस इज़ नॉट नेचुरल सिलेक्शन. ये नेचुरल सिलेक्शन नहीं है, बट एक्चुअली इट इज़ नॉट इवन इवोल्यूशन. ये इवोल्यूशन का पार्ट भी नहीं है. जैसे कि मैंने आपको शुरू में कहा था कि अगर कोई चेंज रिटेन ही ना रहे तो वो आगे तक की जनरेशन में चेंज कहलाएगा भी नहीं. जैसे यहाँ पर हुआ ये है कि एक टाइम जब उन्हें अच्छे से खाना मिला, नहीं मिला, तो वो जो बीटल्स की, रेड बीटल की पॉपुलेशन है वो लीन हो गई. जैसे ही उनको टाइम पे खाना मिला, वो रेड बीटल की पॉपुलेशन ने अपना अपना साइज रिज्यूम कर लिया. इसलिए ये एक्चुअली नेचुरल सिलेक्शन क्या एवोल्यूशन भी नहीं है. देन नेक्स्ट आर्टिफिशियल सिलेक्शन, आर्टिफिशियल एंड नेचुरल. अगर हम इनमें डिफरेंस करने की कोशिश करें तो देखिए, नेचुरल सिलेक्शन का मतलब है व्हेन नेचर सेलेक्ट, राइट, व्हेन नेचर सेलेक्ट ऑर्गेनिजम्स. ओके, सो वी हैव जस्ट स्टडीड हाउ नेचुरल सिलेक्शन इज डन, दैट इज डन बाय नेचर. देन आर्टिफिशियल सिलेक्शन, इट इज डन बाय ह्यूमन बीइंग. व्हेन
when man select useful traits to him for improving qualities of domesticated plants and animals, when man selects itself, जब इंसान खुद सेलेक्ट करता है डोमेस्टिक एनिमल में उनके यूजफुल ट्रेट्स, उनकी जीन्स, और उनको रखना चाहता है, दैट सिलेक्शन इज नोन एज आर्टिफिशियल सिलेक्शन. सो किस तरह के करेक्टर्स वो रखना चाहेगा, जैसे कि एनिमल्स में वो चाहेगा कि जो वो डोमेस्टिक एनिमल यूज़ करे उसमें वो उसका प्रोडक्ट में मीट का प्रोडक्शन ज़्यादा हो, उसमें एग प्रोडक्शन ज़्यादा हो, मिल्क प्रोडक्शन ज़्यादा हो. प्लांट्स में वही वो चाहेगा फॉडर क्रॉप की तरह, वो अच्छे फॉडर क्रॉप की तरह उसमें ईल्ड अच्छी आए, फूड क्रॉप की तरह उसके जो ग्रेन है वो ज़्यादा न्यूट्रिशियस हो, ज़्यादा अमाउंट में ग्रेन हो. अगर वो फ्लावर क्रॉप है तो उसमें फ्लावर ज़्यादा हो, उसमें नेक्टर ज़्यादा हो. सो दैट्स वॉट अ मैन और अ कल्टिवेटर और अ फार्मर वॉन्ट्स टू बी इंक्रीज्ड इन अ डोमेस्टिक प्लांट. तो वो उन्हीं जीन्स को सिलेक्ट करेगा. प्लांट ब्रीडर्स ने अभी तक बहुत सारे आर्टिफिशियल सिलेक्शन किए हैं वीट में, राइस में, शुगर केन में, कॉटन में. वीट में उसका कलर इन और उसके न्यूट्रिएंट एनहांस करने के लिए, राइस में उसका विटामिन ए कंटेंट बढ़ाने के लिए. फॉर एग्जांपल इन वाइल्ड कैबेज आर्टिफिशियल सिलेक्शन, सो इन एनसीईआरटी दिस डायग्राम हैज बीन गिवन एंड डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ वाइल्ड कैबेज हैज बीन शोन. सो यू कैन सी हेयर वाइल्ड कैबेज, वाइल्ड कैबेज से ही. सो वाइल्ड कैबेज इज अ कॉमन एंसेस्टर ऑफ मेनी अदर टाइप्स ऑफ कैबेज यू कैन सी इन द मार्केट. ओके, यू कैन सी आपको सैलेड में लेटस के साथ साथ कई बार एक बहुत बड़ा पत्ता मिलता है. वो एक्चुअली होता क्या है, गोभी का ही पत्ता होता है, बट इट इज अ डिफरेंट फॉर्म. व्हेन द लीफ आर एनलार्ज्ड, एनलार्जमेंट ऑफ लीफ इज नोन एज केल. सो एक तरह से एक एनलार्ज लीफ होती है, राइट, कर्ली फॉर्म में एक एनलार्ज लीफ होती है इसकी, और ये एनलार्ज लीफ आप सैलेड में कई बार देखते हैं. दिस इज नोन एज केल. ओके, नाउ दिस इज अ फॉर्म ऑफ, सो जीन्स जो है वो किसकी बदली गई है, लीव्स की. अब अगर जीन्स जो है वो स्टेम की बदली जाए, उनके अंदर छेड़छाड़ की जाए, तो स्टेम में अगर एक जगह से ज़्यादा स्टेम जो है बढ़नी शुरू हो जाए तो क्या बन जाएगी, कोलरबी. दैट मीन्स ये एक तरह से गांठ है जो कि स्टेम में बन जाती है. जो प्लांट्स हैं उनके अंदर सेकेंडरी ग्रोथ भी होती है, मतलब लीव्स स्टेम रूट बन जाने के बाद भी उनके अंदर उनकी थिकनेस बढ़ती रहती है. तो अगर कुछ एक स्पेसिफिक एरिया में अगर स्टेम की लेंथ, स्टेम की थिकनेस, सॉरी नॉट लेंथ, स्टेम की थिकनेस बढ़ जाए, सो देन इट विल फॉर्म व्हाट वी कॉल्ड एज केल. ओके, सो स्टेम की थिकनेस बढ़ जाती है, उसकी लेटरल मेरिस्टम और सेकेंडरी ग्रोथ जो है वो बढ़ जाती है, एंड दैट विल फॉर्म व्हाट वी कॉल्ड एज कोलरबी. ओके, सो इस तरह की कुछ कोलरबी होती है, उसमें स्टेम जो है वो थिक हो जाती है. ओके, नाउ नेक्स्ट दैट यू कैन सी इज योर कैबेज. आपने कैबेज में देखा होगा, कैबेज यानी पत्ता, वो भी बहुत सारे पत्ते हैं, लेकिन बीच में एक डंठल हम कहते हैं वो होता है, वो एक्चुअली क्या होता है, राइट. तो जैसे कि प्लांट है उसमें एक स्टेम है और स्टेम के चारों ओर जो है वो लीव्स अराइज होती हैं. सो दोज रीजन फ्रॉम विच लीव्स अराइज आर कॉल्ड एज व्हाट, नोड. तो इस रीजन को क्या कहते हैं हम, नोड, राइट. और ये भी नोड है. ओके, दिस रीजन बिटवीन टू नोड इज नोन एज इंटरनोड. तो जब लीफ दो दो अलग अलग दो एक एक ही लाइन वाली लीव्स में जितना स्पेस होगा उसे हम क्या कहते हैं, इंटरनोड. जब इनके बीच में स्पेस ज़्यादा होगा तो हम दोनों लीव्स के एरिया को देख सकते हैं इजीली. लेकिन जब इन इंटरनोड का स्पेस कम हो जाएगा, इन ये जो इंटरनोड है वो यहाँ आ जाए, तो अब की अगली लीव जो है वो कहाँ आएगी, यहाँ पे. ओके, तो अगर मान लीजिए पत्ती यहाँ निकल रही थी तो अगली पत्ती जो है वो यहाँ निकलेगी, राइट. अब आपको ये आपस में जुड़ी हुई दिख रही हैं. इसी तरह से कैबेज में होता है, कैबेज के अंदर जो इंटरनोड की लेंथ है वो छोटी हो जाती है, और इंटरनोड की लेंथ छोटी हो जाने की वजह से आपको लगता है कि पत्ते के ऊपर पत्ते हैं और वो आपस में लिपटे हुए हैं. सो दैट इज कैबेज. ओके, देन दिस कॉलीफ्लावर. कॉलीफ्लावर इन दैट द फ्लावर्स आर स्टेराइल. ओके,
Flowers are sterile. There is male and female reproductive part in the flowers, but they are sterile. They are not able to produce. So we can say that anther is there, but it is not going to produce pollen. Okay. So so cauliflower kya hoti hai? Patta gobi. Okay. Oh sorry. Cauliflower hoti hai phool gobi. Yani iske andar jo phool hai, jo flower hai, wo sterile hai. Then broccoli. ब्रोकली में फ्लावर डेवलपमेंट स्टेराइल कर दी जाती है. फ्लावर आर इन द फॉर्म ऑफ बड. ओके, देयर इज अ रेड कैबेज. रेड कैबेज इज द सेम. ये कलर ऑफ द लीव्स ऑफ द कैबेज इज चेंज. कलर इज चेंज. सो जीन जो है वो कलर की चेंज की गई है. सो कल्टिवेटर्स यूज मेनी जेनेटिक इंजीनियरिंग टेक्निक सो दैट दे कैन चेंज और दे कैन चेंज द एंड They can change the characters of the plant species so that they get the desired product. That is their main work. So that is all about natural and artificial selection. And next things that are required is only specific speciation and human evolution. So that we will do in the next slide. Thank you, everyone.